मैं आज जंगल आया था, तो रास्ते में घूम रहा था। मैं कुछ अलग जड़ी बूटी ढूंढ रहा था, तो मेरे को रास्ते में एक और औषधि मिल गया, और एक और दवाई मिल गया, जो कि ये है। और ये मैं हूँ। अब इसको देखिए, ये है का नाम हमारे साइड दूसरे बोलते हैं। मेहंदी टाइप से इसका पत्ता रहता है। बोलते हैं मेहंदी टाइप से इसका पत्ता रहता है। अच्छे से पहचान कर लीजिए। इसका गुणकारी बता रहे हैं। इसका जो जड़ है, जड़ इसका पहले तो इसको पहचान कर लीजिए। इसका जड़ को ना, किसी को सर्दी जुकाम या बहुत तेज़ खांसी है, ठीक नहीं हो रहा है, तो उसके लिए इसका जड़ को खोद करके अच्छे से धो के पीस करके, बगैर पानी मिलाए पीस करके, इसको बढ़िया निचोड़ करके इसका रस और सरसों का तेल मिलाकर नाक में डालने से सिर दर्द, सर्दी, खांसी सब एक ही खुराक में ठीक हो जाता है। आप लोग देख सकते हैं और प्रयोग कीजिए, क्योंकि मैंने तो किया हूँ, एक बार ही किया और हमेशा के लिए ठीक हो गया। दोबारा कभी चांस ही नहीं लगा। तो आप भी देख लीजिए और ट्राई कीजिए एक बार। जो ज़्यादा परेशान हैं उनके लिए अच्छा है। तो बस इतना ही। जड़ी बूटी औषधि के बारे में जानना है तो सीखो ऐप नहीं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो। धन्यवाद।